अपन ये बॉडी को देख के कंफ्यूज हो गए हैं बॉस। वी आर ऑल द सेम, वी ऑल शेयर द सेम एयर। तेरे नाक से जो निकल रहा है वही तो मैं सांस ले रहा हूँ, तू और मैं नहीं। गाय भैंस जितने लिविंग जीव जंतु जितने हैं, ये जो पेड़ हैं बाहर, हम सब उसी चीज को इनहेल कर। और हम ये सोचते रहते हैं कि तू ऐसा है और मैं वैसा हूँ, और ये काला है और ये गोरा है, और ये हिंदू है और ये मुस्लिम है, और एवरी रीजन टू सेपरेट योर सेल्फ फ्रॉम ईच अदर, जबकि द नेचर इन इट सेल्फ इज कनेक्टेड यू एट अ लेवल